खुराक है इनकी बीज, गिरीदार मेवे, फल, फूल, छाल, इनवर्टिब्रेट्स। इनका रवैया, ये झुंड में रहना पसंद करते हैं और इंसानों की बातों की नकल करना है। ईद मुबारक। अफजाइश नस्ल का फितरी मिजाज इनका, सिंगल लाइफ गुजारते हैं सिंगल लाइफ पार्टनर्स के साथ। खुश्क मौसम में अफजाइश नस्ल करते हैं, 3 से 5 अंडे देती है इसकी फीमेल। मजीद तहकीक जो देखने में आई है, मजीद